हाय दोस्तों, एक्टिवा रहने दो और स्कूटी में जुपिटर रहने दो, क्रैंक आउट आया अगर बोले तो किस तरीके से निकालते क्या है बोल के हमें बताएंगे। क्योंकि क्रैंक बैंड आ गया अगर बोले तो पूरी इंजन ओपन करना पड़ता। ओपन करने के बाद आके बहुत ज़्यादा खर्चा आया था हमें गाड़ी के ऊपर ही। किस तरीके से क्रैंक को आउट निकालते क्या है बोल के बताएंगे। बोल फिरा बोल फिरा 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 खोल करो बोल फिरा फिरा नहीं दोस्तों, लेडीज़ बाइक को एक्टिवा रहने दो और जुपिटर रहने दो, क्रैंक बेंड आया अगर बोले तो इस तरीके से बुश लगा लेके क्रैंक को आउट चक्कर लेके इस साइड आके मारेंगे अगर बोले तो क्रैंक आउट आके निकल जाता। ध्यान में रख लें, क्रैंक आउट आने के बाद अगर बेंडेक्स और व्हील पूरे के पूरे डैमेज हो जाते रहते। एक आधा क्रैंक बेंड आ गया अगर बोले तो इस तरीके से बुश लग लेके चक्कर लेके आउट चक्कर लेके इस तरफ ज़्यादा से आउट है उस तरफ आके मार के आउट निकाल ले सकते। इस तरीके से आउट निकालिए क्योंकि थोड़ा इजी तरीका है ये क्रैंक बेंड निकालने का। नहीं रहा बोले तो क्रैंक आउट निकालने के लिए आके पूरा इंजन ओपन करना पड़ता। ध्यान में रख ले, इस तरीके से आउट निकाले रहा बोले तो भी काम चलता बाइक का आके।